दोस्तों एक जंगल में एक प्यारा सा स्कूल होता है जहाँ पर कई सारे प्यारे प्यारे जानवर पढ़ते हैं। वहीं पर एक प्यारे से जानवर का एडमिशन होता है गिल्लू का। दोस्तों लेकिन गिल्लू के साथ में सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये रहती है कि गिल्लू के पीठ पर बालों की जगह कई सारे कांटे लगे होते हैं, तो उसके लिए कई सारी प्रॉब्लम का भी शिकार बनता है क्योंकि गिल्लू किसी के भी साथ में बैठ नहीं पाता है, क्योंकि वो अगर बैठता है तो उसको कांटे चुभ जाते हैं, किसी के साथ में घूमता है तो उसको कांटे चुभ जाते हैं, किसी के साथ में खेलता है अगर फुटबॉल तो फुटबॉल उसके आकर कांटों में लगते हैं, फुटबॉल पंचर हो जाती है। अब गिल्लू किसी के साथ में झूला झूलने आता है तो उसको झूला दे नहीं सकते क्योंकि उसके पीछे कांटे लगे। फिर भी एक दोस्त को बिठा लेता है स्कूल बस में, लेकिन उसको कांटे चुभ जाते हैं तो गिल्लू उसके पास से दूर हट जाता है। गिल्लू को बुरा लगता है। आखिर में सारे लोग स्कूल से घर जा रहे होते हैं और गिल्लू को कहते थे कि गिल्लू हम जा रहे हैं, तुम अकेले हो। तो गिल्लू को बुरा लगता है। गिल्लू जैसे ही बाहर जाता है आकर के देखता है कि बाहर सारे दोस्तों के लिए गिफ्ट लेकर के बैठे। गिल्लू गिफ्ट खोल कर देखता है तो गिफ्ट के अंदर कुछ भी नहीं मिलता। उस आखिरी बोलता है गिफ्ट में तो कुछ है ही नहीं। लेकिन लड़का उठा क्या बोला तूने? देता है उसको गिफ्ट में कुछ शायद ट्यूब होती है जो कांटों पर लगा देता है। दोस्तों गिल्लू को कांटे किसी को नहीं सकते। गिल्लू बहुत ही बढ़िया खुश हो जाता है।